اسلام علیکم ناظرین، پروگرام کھیل اور کھلاڑی کا ایک اور شمارہ لے کر ہم حاضر، میں ہوں آپ کا میزبان عمران بشیر، میرے ساتھ ہے کھیل اور کھلاڑی کی پوری ٹیم اور ہم سب کے ساتھ ہے آپ کی دعائیں، امید آپ خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش و خرم ہوں گے۔ ناظرین، آسٹریلین اوپن 2019 کے بعد اب ٹینس کا ایک اور ٹورنامنٹ یعنی ڈیوس کپ کوالیفائر شروع ہوا ہے، بھارت کے شہر کولکتہ میں بھارت کا مقابلہ ہوگا اٹلی کے ساتھ، اور ڈیوس کپ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ واحد ایک ایسا ٹورنامنٹ ہے جو 100 سال مکمل کر چکا ہے۔ کرکٹ کی بات کریں گے تو نیپال نے پہلی بار سیریز جیت لی یو اے ای کے خلاف ہسٹری میں، اور 3-2-1 کے سکور سے 3 میچوں پہ مشتمل سیریز نیپال نے جیت لی۔ اور بات کریں گے فٹ بال کی تو فٹ بال میں ریئل کشمیر کا دبدبا ابھی بھی آئی لیگ میں قائم ہے، نمبر 3 پہ ہے ہماری ریئل کشمیر کی ٹیم، اور ریئل کشمیر کی آئی لیگ میں پروگرس کے حوالے سے ہی آج کے پروگرام میں بات ہوگی، اور اس کے لیے ہم نے آج مدعو کیا ہے ریئل کشمیر ایف سی کے ایک کھلاڑی کو، ان کے ساتھ ہم تھوڑی دیر کے بعد بات کریں گے، کیونکہ اس وقت ہم چلیں گے فاروق بٹ کے پاس مقامی اور قومی خبروں کے لیے۔ ناظرین آداب، میں ہوں آپ کا دوست فاروق بٹ۔ ناظرین، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں ابھی بھی وادی کشمیر میں لوگوں کو سخت ترین سردیوں سے لڑنے کے لیے طرح طرح کے اقدامات کرنے پڑتے ہیں، تاہم پھر بھی برف باری کے ساتھ ہی نوجوان کھلاڑی کئی طرح کے کھیل ایونٹس میں حصہ لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کیا کچھ رہا گزشتہ دنوں کے دوران مقامی اور قومی سطح پر کھیلوں کے حوالے سے خاص، کس ٹیم اور کھلاڑی کو ملی جیت اور کسے ملی ہار، ایسی ہی تمام خبروں پر مبنی ہے ہمارا یہ خاص سیگمنٹ آپ کے لیے تیار۔ ناظرین، آغاز میں آپ کے لیے پیش ہوگا مقامی کھیلوں کا احوال لوکل راؤنڈ اپ، اس کے فوراً بعد ایک نظر دوڑائی جائے گی قومی کھیل خبروں پر نیشنل راؤنڈ اپ سیگمنٹ میں۔ شروعات سب سے پہلے کریں گے آج مقامی سطح کی اس کھیل خبر سے۔ گریز میں ہوا سنو ٹی ٹوینٹی کرکٹ ٹورنامنٹ اختتام پذیر، مرکوٹ 11 نے دی مرکوٹ یگ سٹار 11 کی ٹیم کو 7 وکٹوں سے کراری شکست۔ سری نگر کے ٹی آر سی میدان پر آئی لیگ 2018-19 کے اور ایک مقابلے میں ریئل کشمیر کے ہاتھوں ملی چنئی سٹی کو 1-0 کے سکور سے مات، اور دوسری جانب ریئل کشمیر اور چرچل بردرز کے درمیان مقابلہ رہا ڈرا۔ گلمرگ میں منعقد آئی سی کنگ کھیلوں میں ان دنوں ملکی و غیر ملکی کھلاڑی کھیلوں میں دکھا رہے ہیں وادی کشمیر میں اپنے جوہر۔ جموں کشمیر کی خواتین ہاکی ٹیم ہریانہ میں منعقد ہونے والے ہاکی چیمپئن شپ میں حصہ لینے کے لیے ہریانہ کے لیے ہوئی روانہ۔ ناظرین، یہ تھا مقامی کھیل خبروں کا احوال، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلے اس وقت آپ دور درشن سری نگر سے براہ راست ہمارا پروگرام کھیل اور کھلاڑی دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، آئیے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں قومی کھیل خبروں کی طرف۔ شروعات سب سے پہلے کریں گے اس کھیل خبر سے۔ آئی لیگ 2018-19 میں ایسٹ بنگال نے دی موہن بگان فٹ بال کلب کو 2-0 کے سکور سے مات، اور چنئی سٹی چرچل بردرز اور ریئل کشمیر کے فٹ بال کلبز کی پوزیشن ہے بہتر۔ رانجی ٹرافی کے سیکنڈ سیمی فائنل مقابلے کے ہاتھوں ملی کرناٹکا کو 5 وکٹوں سے مات، اور اب اتوار کو ودربھ اور سوراشٹر کے درمیان ہوگا فائنل مقابلہ۔ بھارت کے سابق مایہ ناز بلے باز گوتم گمبھیر کو ان کی بہترین کارکردگیوں کے لیے ملا پدم شری اعزاز۔ ناظرین، یہ تھا قومی کھیل خبروں کا احوال، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، پروگرام کھیل اور کھلاڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو ایک بار پھر واپس لیے چلتے ہیں میرے ساتھی عمران بشیر کے پاس۔ شکریہ فاروق بٹ۔ تو ناظرین، یہ تھا آپ کے لیے مقامی اور قومی سطح کی خبروں کا حال احوال۔ اب نظر ڈالتے ہیں بین الاقوامی خبروں پر اور میجر سپورٹس ہیڈ لائنز پر نظر ڈالتے ہیں آج کے انٹرنیشنل سپورٹس راؤنڈ اپ میں۔ نیوزی لینڈ کی سرزمین پر 10 سال کے بعد بھارت نے نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز جیت لی، چوتھے ون ڈے میں نیوزی لینڈ نے کی واپسی اور سیریز میں پہلی جیت کی درج۔ وہیں مردوں کے بعد خواتین ٹیم نے بھی نیوزی لینڈ کے خلاف انہی کے گھر میں سیریز جیتنے میں کامیابی حاصل کی۔ پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان ون ڈے سیریز ساؤتھ افریقہ کی جیت پر اختتام پذیر، ساؤتھ افریقہ نے سیریز 3-2 سے جیت لی۔ وہیں پاکستان میں اب وومینز کرکٹ بھی ہوا بحال، ویسٹ انڈیز کی وومینز ٹیم کو پاکستان آمد پر کیا گیا والہانہ استقبال۔ سال کا پہلا گرینڈ سلیم ٹائٹل یعنی آسٹریلین اوپن 2019 میں نواک جوکووچ نے مین سنگلز کا ٹائٹل جیت لیا۔ وہیں جاپان کی نیومی اوساکا نے وومینز سنگلز ٹائٹل میں بازی مار لی، اور مکسڈ ڈبلز میں راجیو رام نے کریجے گوا کے ساتھ ٹائٹل جیت لیا۔
और बैडमिंटन से ये खबर कि इंडोनेशियन मास्टर्स ओपन में सानिया नेहवाल इंडोनेशियन मास्टर्स जीतने वाली पहली भारतीय बनी। तो नाजरीन ये था आपके लिए इंटरनेशनल राउंड अप। जैसा कि मैंने आगाज में ही बता दिया कि आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे रियल कश्मीर एफसी की, उनका आई लीग में सफर, और इस पर बात करने के लिए हमने आज अपने स्टूडियो में मौजूद किया है रियल कश्मीर एफसी के ही एक खिलाड़ी को। आप भी इनके साथ बात कर सकते हैं, जो भी आपके मन में सवाल है आप पूछ सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर कॉल करके। हमारे टेलीफोन नंबर है 0194-248-1813 एंड 0194-248-1832। तो मेहमान से बात करने के लिए हम सीधे चलते हैं मेरे साथी तबरेज मदनी के पास। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान। दोस्तों आपका खैर मकदम है खेल और खिलाड़ी प्रोग्राम के इस हिस्से में, जहां पर हम आपकी मुलाकात एक मेहमान से करवाते हैं। मैं हूं आपका मेजबान तबरेज मदनी, हाजिर खिदमत। और आज के जो मेहमान हमने स्टूडियो में, जिनको हमने दावत दी है, इनका ताल्लुक फुटबॉल से, जैसा कि इमरान पहले ही बता चुका है, और ये रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब के स्ट्राइकर हैं। जी हाँ, राइट आउट एंड लेफ्ट आउट दोनों पोजिशन पर खेलते हैं। नदोंग भुटिया आज हमारे बीच हैं। नदोंग, बहुत बहुत इस्तकबाल हमारे प्रोग्राम में। नमस्कार, मेरा नाम नादोंग भुटिया है। मैं दार्जिलिंग का कालिम्पोंग छोटा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग्स करता हूं जी, और मैं रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब में लास्ट सीजन से ही हूं, 2017 एंड 18 सीजन से हूं जी। सो अभी तक हम लोग का सफ़र, रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब का सफ़र अभी हम लोग का बेहतर है। आई लीग में अभी भी हम लोग कॉम्पिटिशन पे है जी, चैंपियन टाइटल रेस कर रहा है जी। तो इंशाल्लाह हम लोग होप करेंगे कि हम लोग चैंपियन बने। इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि रियल कश्मीर अब की बार आई लीग के चैंपियंस हो जाएं, और पूरे मुल्क में और मुल्क से बाहर भी रियल कश्मीर का नाम और कश्मीर का नाम पहुंचे। आगाज आपके सफर से करते हैं। आपने जैसा कि बताया कि आप दार्जिलिंग से बिलोंग करते हैं, फुटबॉल में आप कैसे आए और कब आए? क्योंकि आपके नाम के साथ जो नाम जुड़ा हुआ है भुटिया, वो बहुत बड़ा है और बहुत हैवी नाम है। हमें बताइए फुटबॉल का सफर कब शुरू हुआ और कैसे शुरू हुआ? जी, मैं फुटबॉल स्टार्ट किया हूँ 2012 एंड 13। फर्स्ट मेरा प्रोफेशनल करियर यूनाइटेड सिक्किम फुटबॉल क्लब से है जी। वो क्लब का ऑनर भाईचुंग भुटिया जी, मिस्टर भाईचुंग भुटिया था जी। तो मेरे को प्लेटफॉर्म वहाँ से मिला कि आई लीग मेरे लिए एक बड़ा प्लेटफॉर्म था जी। जैसे कि मैं एकेडमी से पास होकर मैं आई लीग खेलना शुरू किया, तो वहाँ से मैं अच्छा प्रदर्शन किया, मेरा गेम का सबको पता चला कि इंडियन क्लब को पता चला कि यस मेरे में पोटेंशियल है, तो मेरे को बेटर क्लब मिलना चाहिए, दूसरा क्लब। तो इसीलिए मेरे को आईएमजी रिलायंस ने मेरे को 2 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया जी। 2013 एंड 14 में आईएसएल आईएमजी साइन किया, और 14 में मैं मुंबई सिटी एफसी, मेरा ओनर था रणवीर कपूर एंड बिमल पारिक जी, तो वहाँ का क्लब से मैं खेला 2014 में, और वहाँ से मेरे को फिर आई लीग में लोन में भेजा गया रॉयल वैंगडो, श्रीलंका क्लब है जी। और उसके बाद मैं एएफसी अंडर 23 कैंप में रहा, प्रॉब्लम कैंप में रहा जी। और उसके बाद मैं एटीके साइन किया। एटीके के बाद मैं थोड़ा सा इंजरी हुआ, मैं नहीं खेल पाया एक साल तक। और उसके बाद मैं भूटान में अपना मैच अपीयरेंस के लिए खेला भूटान लीग, और उसके बाद फिर मैं रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब में साइन किया। अभी तक मैं यहीं पर खेल रहा हूँ। बहुत बढ़िया, और बहुत अच्छा लगता है कि आप हमारी टीम के साथ हैं और टीम के लिए खेल रहे हैं, और सबकी दुआएं हैं इस टीम के साथ, यहाँ के लोगों की भी, और जो बाकी स्टेट्स के हमारे फुटबॉल प्लेयर्स हैं उनकी फैमिली की दुआएं भी हैं। शायद उसी वजह से ऊपर वाला भी करम बनाए रखा हुआ है और अभी तक हम इस सफ़र में आगे बढ़ रहे हैं। भुटिया, आपने जो बात की कि आपने पहला जो क्लब ज्वाइन किया 2012 में, जो प्रोफेशनली 2012-13 में किया, और उससे पहले आप अकेडमी में थे, तो ये कौन सी अकेडमी थी और इस अकेडमी में आप कैसे पहुँचे और क्यों पहुँचे? जी, मेरा बचपन से ही फुटबॉल का बहुत शौक था जी, क्योंकि मेरा पिताजी ग्राउंड गांव का लेवल में खेलता था, उतना बड़ा प्लेयर नहीं था, तो मेरे को मोटिव मेरा पापा से मिला। तो मेरा पिताजी और मम्मी और मेरा ब्रदर्स जो भी था सपोर्टिव था जी। तो एक दिन मैं स्कूल से आ रहा था, क्लास 7 में पढ़ता था जी। तो वो स्कूल से आने के बाद मेरे को पता चला कि एक आर्मी बॉयज का ट्रायल चल रहा है, आर्मी बॉयज का एक ट्रायल चल रहा है, वो साई के स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंडर में रहता है जी। तो पापा ने सजेस्ट किया जाके तुम एक बार अपना टैलेंट है तो दिखाओ जी। तो मैं गया उधर, टैलेंट सेलेक्शन किया वहाँ, वो लोग ने कोचेस रोड ने मेरे को पसंद किया, सेलेक्ट करके मेरे को बिहार दानापुर में लेके गया, और उधर आर्मी बॉयज में वो लोग सेलेक्ट करके रख लिया जी। मेरे को वहाँ वो अच्छी तरीके से ट्रेनिंग दिया, फैसिलिटीज दिया, स्कूलिंग दिया। तो मैं वहाँ से फिर आगे जाके मैं आर्मी में ज्वाइन कराया।
दैट मीन्स फुटबॉल का आगाज उसी सेवंथ क्लास से ही हो गया. जी जी जी. जो जो थोड़ा सा प्रोफेशनल टच मिला वो सेवंथ क्लास से मिला. जी. इस पर और भी आपसे बात करेंगे, इस पर और भी आपसे जानेंगे, लेकिन यहाँ पर रुकते हैं एक कमर्शियल ब्रेक के लिए. दोस्तों कहीं जाइएगा मत, बुटिया से बातचीत जारी है, रुकते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के लिए. अरे कहाँ जा रहे? रात से मुन्नी को बहुत तेज बुखार है, डॉक्टर को दिखाने क्लिनिक जा रहे हैं. तो सरकारी अस्पताल लेके जाना, वहाँ एक साल तक बच्चे का इलाज मुफ्त होता है. जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम में माँ के लिए गर्भावस्था और डिलीवरी से जुड़ी जांच और इलाज और बच्चे के लिए एक साल की उम्र तक जांच और इलाज की सुविधाएं पूरी तरह मुफ्त. दवा, जांच, आना जाना, नॉर्मल या ऑपरेशन वाली डिलीवरी, उस वक्त अस्पताल में रहना, खाना और एक साल तक के शिशु का इलाज भी. तो आज ही अपने नजदीकी सरकारी अस्पताल से संपर्क करें. इस छोटे से ब्रेक के बाद आपका फिर से इस्तकबाल खेल और खिलाड़ी प्रोग्राम में. जी हाँ, हमारे साथ मेहमान बैठे हैं नडोंग भूटिया, जो कि रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब के स्ट्राइकर हैं और राइट आउट लेफ्ट आउट दोनों जगह खेलते हैं. स्पेशलिटी है इनकी दोनों पोजीशंस की. भूटिया, फिर जब आप आर्मी में आए बहुत छोटे रहे होंगे आप, सेवन्थ क्लास में. जी, जी. तो वहाँ जो खिलाड़ी थे वो भी आप ही की उम्र के थे या आपसे बड़े थे? नहीं, मेरे से बड़े, मेरे से बड़ा सीनियर्स भी था जो पास आउट हो चुका था. मेरे लिए वो एक एम्बिशन छोड़ के गया था कि मेरे को भी उस वहाँ उसी रास्ते से चल के आगे पहुँचना है. असीम विश्वास वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर फ्रॉम माई एकेडमी, मेरा एकेडमी से असीम विश्वास एक सीनियर प्लेयर था. मैं देखा तो नहीं था लेकिन वहाँ के बारे में सुना था, बोर्ड में नाम देखा था. और यही बात करते मेरे को एक बात याद आया कि मैं जब मुंबई सिटी एफसी में था, निकोलस एनेलका द फ्रेंच लेजेंड, निकोलस एनेलका के साथ एक कॉन्वर्सेशन हुआ था. जैसे हम लोग एक प्रोग्राम में कॉन्वर्सेशन चल रहा था, वहाँ वो एनेलका ने, निकोलस एनेलका ने मेरे को पूछा कि नादोंग कब से फुटबॉल स्टार्ट किया, बुटिया तुमने कब से फुटबॉल स्टार्ट किया. मैं बोला मैं जब क्लास 7 पास होके 8 में जा रहा था तब से मैं स्टार्ट किया. वो पहले हंसा. इंडिया में इसीलिए फुटबॉल में क्रेज लेट में क्यों हो रहा है, मतलब हम लोग, मैं कब से स्टार्ट किया मैं तुमको बताऊंगा तो तुम थोड़ा हैरान हो जाओगे और हंसोगे. तो मैं बोला बताइए ना सर कब से स्टार्ट किया आप. वो बोला मैं क्लास में जब 6 साल का था वो फ्रांस छोड़ के ब्राजील गया था खेलने के लिए, एकेडमी के लिए. अच्छा. फुटबॉल सीखने के लिए. यही मेरे को मोटिव किया कि अरे मैं लेट में किया तो क्या हुआ, लेकिन ये लेवल में, प्रोफेशनल लेवल में खेल रहा हूँ, वहाँ से मेरे को कुछ सीखने के लिए मिल रहा है. तो जहाँ से भी मेरे को सीखने के लिए मिल रहा है मैं सीखना चाहता हूँ. यही बोला मैं एनेलका को. तो उसके बाद मेरे को जब आर्मी लाइफ में आया, मैं जूनियर सर्विसेज खिलाया मेरे को आर्मी टीम से. और उसके बाद मेरे को एक पंजाब में टूर्नामेंट चल रहा था, एक मैचेस ऑल इंडिया टूर्नामेंट चल रहा था, वहाँ पर फिलिप डी राइडर एक बेल्जियम का कोच था, यूनाइटेड सिक्किम को रिप्रेजेंट कर रहा था कोचिंग में. तो वहाँ उस वो कोच ने मेरे को बोला कि हम प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है तुमको कि आप आओ हम लोग का क्लब में खेलो. तो ऑफर दिया, मैं ऑफर साइन करके मैं फौज को बोल के कि मैं जा रहा हूँ खेलने. तो आर्मी से मैं परमिशन लेके मैं चले खेले. जी. कितने साल खेले आर्मी के लिए? आर्मी के लिए मैं 2 साल खेला. 2 साल. जी. और उसके बाद आपने अगला क्लब ज्वाइन कर लिया? जी, यूनाइटेड सिक्किम. यूनाइटेड सिक्किम. जी. उसमें कैसा रहा सफर और कितनी देर वहाँ खेले और वहाँ पर कोच कौन थे जिनने आपको फिर आगे प्रोफेशनल फुटबॉल की ट्रेनिंग करवाई? जी, यूनाइटेड सिक्किम फुटबॉल क्लब में फर्स्ट टाइम मैं फेडरेशन कप खेला, आईएफएसएल खेला और आई लीग खेला 2013 और 2014. उस समय मेरा कोच फर्स्ट में था फिलिप डी राइडर, वहाँ वो बेल्जियम से बिलोंग्स करता था. जी. और उसके बाद थोड़ा देर के लिए कोच कम प्लेयर बाइचुंग भूटिया सरनी था, उनके साथ भी आप रहे हैं. उनके साथ मैं सेम ड्रेसिंग रूम शेयर किया, शेयर किए हैं. जी. वो तो एक ख्वाब होता है फुटबॉलर का कि बाइचुंग भूटिया के साथ खड़े रहने को मिले. इस पर और भी बात करेंगे. यहाँ पर एक कॉलर है हमारे साथ, बात करते हैं. हेलो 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 हेलो, कौन साहब कहाँ से बोल रहे हैं? हेलो, आदाब. आदाब आदाब आदाब. हेलो आदाब. जी आदाब, कौन साहब कहाँ से बोल रहे हैं? मैं न्यूज़ भूटिया को देखकर बहुत खुश हुआ. पहले हुआ करते बाइचिंग भूटिया. जी. अच्छे प्लेयर हुआ करते थे ईस्ट बंगाल के फुटबॉल प्लेयर बाइचिंग भूटिया. मैं इनसे कहना चाहता हूँ कि कश्मीर के प्लेयर जो है ना फुटबॉल प्लेयर, आप कैसे मिक्स हो गए. आपकी जो फुटबॉल है कलकत्ता सिक्किम की, वो जो कश्मीर की है उससे आप कनेक्टिविटी कर सकते हैं हमारे इन प्लेयरों के साथ, और कोई डिफिकल्टी होती है? क्योंकि आपका तरीका एक है खेलने का, कश्मीर का, कश्मीर के खिलाड़ी से बहुत टफ है, मगर कनेक्टिविटी आप कैसे फील कर रहे हो? बहुत बहुत शुक्रिया सवाल पूछने के लिए. ये सवाल मेरे जहन में भी था नडोंग कि आपका फुटबॉल का स्टाइल जो है वो अलग है और कश्मीर के फुटबॉलर्स का स्टाइल जो वो अलग है, तो इसको कैसे आप मर्ज कर रहे हैं, कैसे इसको मिला रहे हैं और कैसे ये केमिस्ट्री डेवलप हो रही है? क्योंकि एक ही क्लब में खेलते हैं अलग अलग प्रांत के लोग, तो कैसे ये
ये जो कोऑर्डिनेशन है ये कैसे बनता है? जी, फुटबॉल में मैं एक बात क्लियरली बताना चाहता हूँ सबको कि फुटबॉल में कोई लैंग्वेज नहीं होता। फर्स्ट ऑफ ऑल देर इज नो लैंग्वेज, कोई लैंग्वेज नहीं होता है कि हम लोग फुटबॉल एक नॉन वर्बल तरीके से भी खेल सकते हैं। बिल्कुल, जैसे कि हम लोग बॉडी आई कॉन्टैक्ट के द्वारा, आई कॉन्टैक्ट होता है, इशारों से होता है, जहां से हम फुटबॉल खेल सकते हैं। जी, खेल सकते हैं। और मैं ये बोलना चाहता हूँ कि कश्मीर में हम लोग के पास बहुत टैलेंट है, बहुत बहुत ही ज़्यादा टैलेंट है। फ्यूचर में हम लोग कश्मीर का प्लेयर इंडिया नेशनल लेवल में रिप्रेजेंट कर सकता है, नेशनल टीम के लिए खेल सकता है, कुछ में कोई शक नहीं, कोई डाउट नहीं है। इस पर और मैं बात करना चाहूंगा आपसे और जानना चाहूंगा कि इंडियन टीम में हमारे जो खिलाड़ी हैं वो कैसे जगह बना सकते हैं, लेकिन यहां पर एक और ब्रेक के लिए रुकते हैं। दोस्तों कहीं जाइएगा मत, एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद फिर वापस आएंगे। पढ़ता है, खेलता है, झूलता, उछलता है, दौड़ता, कभी कभी दौड़ कर रहता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। ब्रेक के बाद आपका फिर से इस्तकबाल खेलो खिलाड़ी प्रोग्राम में, और बात हो रही है नदोंग भुटिया से। नदोंग, जो आपने कहा कश्मीरी हमारी जो फुटबॉलर्स कश्मीरी हैं उनमें काफ़ी पोटेंशियल है, लेकिन कहां पर आपको लगता है कि कश्मीरी अभी लैक कर रहे हैं, कहां पर कमजोरी लग रही है, कहां पर कमी लग रही है कि अभी तक जो हमारी नेशनल स्क्वाड है, टीम जो है इंडिया की, उसमें ज़्यादा खिलाड़ी अभी तक जगह नहीं बना पाए? जी, सबसे पहले मैं बोलना चाहता हूँ कि कश्मीर में हम लोग जिस तरह बाहर का, हम लोग एज अ मैं बाहर का प्लेयर हूँ, मैं सोचता हूँ कश्मीर में क्या लैकिंग्स हैं। हम लोग का प्लेयर को एक मोटिव नहीं है, मोटिव मतलब दैट मीन्स हम लोग डेडिकेशन नहीं कर रहा है, और हम लोग को अच्छा गाइडलाइंस मिलना चाहिए जी सीनियर प्लेयर से, जैसे वाडू भाई, मेहरजुद्दीन वाडू भाई, स्पाक भाई, वो लेवल पर खेला है, तो वो दोनों प्लेयर ने, यहाँ का लेजेंड है, कश्मीर का एक लेजेंड है, वहाँ वो लोग ने कुछ सेक्रीफाइस किया है जी। एक तो घर छोड़ के गए हैं वो लोग, बिल्कुल घर से दूर रह के ट्रेनिंग लेके, बाहर फॉरेन कोच के अंडर में ट्रेनिंग लेके, समझा है कि बाहर में, कश्मीर से बाहर भी जाके खेलने में दिक्कतें होती है जी। जैसे हम लोग को बाहर से आके कश्मीर में खेलने में दिक्कतें होती है, तो बिल्कुल वैसे यहाँ का प्लेयर को भी बाहर में जाके दिक्कतें होते हैं। बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर पोटेंशियल किस लिए है बोलना चाहता हूँ कि हम लोग के जो ग्रासरूट लेवल्स है, यहाँ पर जो ग्रासरूट लेवल को इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है इंडिया में, तो ये तारीफ़ काबिल है। हम लोग आगे जाके बड़ा बड़ा प्लेयर यहाँ से निकाल सकते हैं और कंट्री के लिए खेल सकता है, ये कोई शक नहीं है इसमें। जो आपने बात कही ग्रास रूट लेवल से ही शुरू करना पड़ता है, जैसा कि आपने कहा कि आपने सेवन्थ क्लास में थे आप, जब आपने सेवन्थ से एट्थ में आए तो आपने फुटबॉल शुरू करा, लेकिन वहीं पर आपसे एक लीजेंड ने कहा कि मैं 6 साल का था जब मैं अपने फ्रांस को छोड़ के ब्राज़ील चला गया था फुटबॉल खेलने। आपको नहीं लगता कि हमारी रियासत में भी उसी स्कूल लेवल पर ही बच्चों को पकड़ना होगा ताकि उन्हें सही फर्स्ट क्लास फुटबॉल दिखाएं, सिखाएं और खेलने का मौका दें? नहीं, यही तो मैं बोलना चाहता हूँ कि हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग सबसे पहले हम लोग सीखते हैं स्कूल से, डिसिप्लिन हम लोग स्कूल से सीखते हैं। हम लोग एम्बिशन जितना भी हम लोग मन में और माइंड में सेट करके जाते हैं, गोल्स वगैरह, वो स्कूल का टीचर से सीख के जाते हैं। तो हम लोग का बच्चे लोग स्कूल्स में जो गेम पीरियड्स रहता है, स्पोर्ट्स पीरियड्स रहता है स्कूल में, स्कूल लेवल में खेलना शुरू करेगा बच्चे लोग, तो आगे जाके डेफिनेटली वो लोग कोई ना कोई डिसिप्लिन ले लेगा, कोई क्रिकेट ले लेगा, कोई फुटबॉल ले लेगा, कोई बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बिल्कुल ये कंट्री के लिए फायदा है। बिल्कुल, तो फ्यूचर में आगे जाके कोई फुटबॉल प्लेयर अच्छा बना, देश के लिए बना, अपने लिए तो बना ही जी, तो देश के लिए बना, वो बनने के लिए मैं यही गुजारिश करना चाहता हूँ कि यहाँ पर जितना भी अपकमिंग प्लेयर है जो आ रहा है, उन लोगों को यही मैं बोलना चाहता हूँ, मोटिवेशन देना चाहता हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक डेडिकेशन रखें, एक डिसिप्लिन बनाएं गेम के ऊपर, और अपना रहन सहन में बनाएं, और प्रोफेशनलिज्म जो बाहर से प्लेयर खेल रहा है और खेलते हुए दिखाई दे रहा है हम लोग को, वहाँ से हम लोग सीख सकता है। बिल्कुल, और आजकल सीखना बहुत आसान है क्योंकि सोशल मीडिया है जी, उसके अलावा हमारे पास टेलीविजन चैनल्स हैं जहाँ से आप अच्छा फुटबॉल, क्वालिटी का फुटबॉल देख सकते हैं, समझ सकते हैं और सीख सकते हैं। ये चीज़ें तो वैसे ही चलेंगी जितना आप में पोटेंशियल है सीखने का। इस पर और भी बात होगी, यहाँ पर फिर से रुकते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के लिए। ए सुमन, आजा ले ले चूड़ियाँ। वो क्या है ना चाची, तीसरा महीना है तो थोड़ा थोड़ा बचा रही हूँ। अरे
सरकारी अस्पताल में जांच और डिलीवरी बिल्कुल मुफ्त है। सच्ची जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम में माँ के लिए गर्भावस्था और डिलीवरी से जुड़ी जांच और इलाज और बच्चे के लिए एक साल की उम्र तक जांच और इलाज की सुविधाएं पूरी तरह मुफ्त। दवा, जांच, आना जाना, नॉर्मल या ऑपरेशन वाली डिलीवरी, उस वक्त अस्पताल में रहना, खाना और एक साल तक के शिशु का इलाज भी। तो आज ही अपने नजदीकी सरकारी अस्पताल से संपर्क करें। ब्रेक के बाद फिर से इस्तकबाल आपका प्रोग्राम खेल और खिलाड़ी में, और बात हो रही है नडोंग बुटिया से। नडोंग, आप भी अपने घर को छोड़ के आए हैं जी, घर आप भी मिस करते होंगे, जैसे यहाँ का खिलाड़ी जाता है तो वो भी मिस करता है, लेकिन अगर कुछ हासिल करना है तो कुछ सैक्रिफाइसेस करने पड़ेंगे, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में आप? कैसे मैनेज करते हैं आप इस जो होम सिकनेस होती है, जो घर को मिस करना होता है, उसको कैसे मैनेज करते हैं? जी, उसको एक ही तरीके से मैनेज कर सकता है कि आप अपना ड्रीम्स को, अपना थॉट्स को कि आप यूटिलाइज करो कि मैं कहाँ तक जा सकता हूँ और क्या बनना है मेरे को, एक गोल सेट करो जी। आप मोटिवेशन के लिए कोई भी स्पीच देख सकते हो और कोई भी प्लेयर को आप डेडिकेट कर सकते हो कि मैं यहाँ से बाहर निकल के मैं कुछ बन के आऊंगा। बिल्कुल, मैक्सिमम प्लेयर है जी, लेकिन मिनिमम में बेस्ट प्लेयर आने में बहुत मुश्किल है। भारत में इतना पॉपुलेशन है कि सभी प्लेयर गेम खेलता है, लेकिन 11 प्लेयर ही कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। बिल्कुल, इसमें कोई रीजन है, क्यों रीजन है वो सबसे पहले मैं बोलना चाहता हूँ। जो भी कंट्री के लिए खेल रहा है वो अपने आप को हाईली डेडिकेट किया है कि मैं यहाँ तक पहुँचूंगा और डिसिप्लिन मेंटेन करके गया है कि मैं ये बनूंगा फ्यूचर में जाके। बिल्कुल, और देश के लिए कुछ करके दिखाऊंगा। बिल्कुल, और देखिए सैक्रिफाइसेस से ही इंसान अपनी जिंदगी में कुछ गोल्स अचीव कर पाता है, और वो कहते हैं ना कि ख्वाब बंद आंखों से जो देखते हैं तो वो सोते रह जाते हैं। बंद आंखों से ख्वाब देखा उसे आंखें खोलकर पूरा करने के लिए भागना पड़ता है जी। और जब इंसान भागता है, मेहनत करता है, तब जाके वो ख्वाब पूरे होते हैं। मैं तो बहुत खुश नसीब फील कर रहा हूँ अपने आप को कि आज आप हमारे स्टूडियो में हैं और हमारी जो क्लब है वो बहुत अच्छा कर रही है, और कल जो मैचेस हुए उनकी कुछ झलकियाँ हमारे पास हैं, कुछ क्लिपिंग्स हमारे पास हैं, वो देखते हैं, उसके बाद हम हमारी टीम की परफॉर्मेंस पर बात करेंगे जी। तो दोस्तों आइए देखते हैं ये कुछ झलकियाँ। That's Farhan Ghani getting in. And that's a fantastic opportunity. Missed on the first try, Farhan Ghani, the midfielder for Real Kashmir, and gets it back. And what an opportunity for him. And there's celebration time for Real Kashmir. A goal in the 54th minute. And they will really make sure that they keep this on. Farhan Ghani takes a volley on the first try, gets the ball back again. And past three of the Churchill brothers defenders, the red machines beaten, three defenders beaten, the goalkeeper as well beaten. And that's the first goal for Real Kashmir in the 54th minute. Dosto, aapne goal dekha, Bhutia goal dekha aapne, Farhan ke zariye goal hua. Aur do mauke mile, pehla conceive nahi kar paaye to dusre mein unhone convert kar diya use. Ji. Aur isne apni team ko jeet dila di. Ji. इसके बारे में बताइए, फरहान के बारे में बताइए, और जो हमारे कश्मीरी बच्चे इस क्लब में हैं उनका स्पोर्ट्स, उनका जो फुटबॉल का स्टैंडर्ड है वो कैसा है और किस लेवल का फुटबॉल खेलते हैं? जी, मैं पहले शुरुआत करना चाहता हूँ ग्रासरूट लेवल से जी। हम लोग का क्लब में जो ग्रासरूट लेवल चल रहा है वो सबसे अल्लाह दर्जा का चल रहा है जी, अव्वल दर्जा का चल रहा है। जो उसमें बच्चों लोग को अच्छी टेक्निकें सिखाई जा रही है जी, और डिसिप्लिन अच्छी तरीके से सिखाई जा रही है। जो कल का गोल जो देखा बच्चों लोग ने, अपकमिंग प्लेयर जो कल का गोल देखा, जो फरहान ने जैसे गोल कन्वर्ट किया, बिल्कुल कन्वर्ट किया, वो देख ताबिले कारीफ है। क्योंकि फरहान ने एक बार अटेम्प्ट किया, नहीं हुआ, वापस बॉल आ मिला, अगेन उसने ट्राई किया। मतलब यही सिखाता है कि हम लोग का स्पोर्ट्स लाइफ में आज नहीं तो कल होगा, कल नहीं तो परसों, तो नहीं तो तरसों तो पक्का होगा। क्योंकि हम लोग ट्राई करते रहना है, कभी हार नहीं मानना है। सबसे पहले मैं ये बोलना चाहता हूँ कि हम लोग प्लेयर, एज अ प्लेयर हम लोग के पास पेशेंस होना जरूरी है। कभी टीम हारता है, कभी जीतता है, अप्स एंड डाउन प्लेयर के लाइफ में होते रहता है, इंजुरी प्लेयर के लाइफ में आता रहता है। अगर हार गया बोल के कल खेलना छोड़ दूं, ये प्रोफेशनल प्लेयर नहीं बन सकता फ्यूचर में जाके। यही बच्चे लोग के यही बोलना चाहता हूँ मैं कि आप आज प्रैक्टिस कर रहे हो कि आप आज, आपको आज ही रिजल्ट नहीं मिलेगा, रिजल्ट आपको मिलेगा 2-3 दिन के बाद, बिल्कुल, या मंथ या ईयर के बाद मिल सकता है, कोई 2 साल के बाद भी मिल सकता है, लेकिन मिलेगा जरूर। बिल्कुल, मेहनत अगर आप करेंगे तो रिजल्ट डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। बुटिया, आपको लगता है कि हमारी रियासत में बच्चों को फुटबॉल ब्रेड एंड बटर दे सकता है?
अच्छी लाइफ दे सकता है? डेफिनेटली मैं ये प्राउड मोमेंट के साथ बोल सकता हूँ, क्योंकि मेराजुद्दीन वाडू भाई, इस्पाक भाई कश्मीर के ही हैं। बिल्कुल, दोनों लेजेंड कश्मीर के इंडियन फुटबॉल में, दोनों लेजेंड हैं। मैं वहाँ लोग वो वाडू भाई और इस्पाक भाई के साथ खेल चुका हूँ, ड्रेसिंग रूम शेयर कर चुका हूँ। वो मेरे से सीनियर्स प्लेयर है, आई ऑलवेज रेस्पेक्ट, मैं रेस्पेक्ट करता हूँ एज अ सीनियर प्लेयर। वहाँ वो लोग कर सकता है, और मैं खुद एक एज अ प्रोफेशनल प्लेयर, मेरा गांव विलेज में बिलोंग्स करता है। देर इज़ नो ग्राउंड एंड नो इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई मेरे को खेलने के लिए ग्राउंड भी नहीं था। मैं वहाँ से यहाँ पहुँच सकता हूँ, यहाँ का प्लेयर, इंशाल्लाह मैं बोलना चाह रहा हूँ कि यहाँ का इतना पोटेंशियल है कि यहाँ का प्लेयर नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल में जा सकता है। बिल्कुल, यही हम लोग सोचने की बात है कि आप सोचो कि वो कर सकता है, मैं क्यों नहीं कर सकता जी। उसके पास पोटेंशियल है, मेरे पास क्यों नहीं, मैं कर सकता हूँ। यही लेके 100% आप डेडिकेट करो और ट्रेनिंग करते जाओ, डेफिनेटली इंशाल्लाह इन फ्यूचर में मिलेगी, कामयाबी जरूर मिलेगी इंशाल्लाह। हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे बच्चों को भी कामयाबी मिलेगी, बहुत आगे जाएंगे, बहुत तरक्की करेंगे। शॉर्ट में आपसे जानना चाहूंगा, मैंने सुना है कि आपने रोबर्टो कार्लोस के खिलाफ भी खेला है जी, उसके बारे में थोड़ा बताएं जी। जब रोबर्टो कार्लोस दिल्ली डायनामोस में था, तो मैं मुंबई सिटी एफसी के लिए खेल रहा था, ठीक है। वो रोबर्टो कार्लोस जब फ्री किक ले रहा था, अरे क्या बात, तो वॉल में रहने के लिए हम लोग को डर लगता था। बिल्कुल सही, वॉल में रहने के लिए, क्योंकि लेफ्ट फुटेड है, लेफ्ट फुटेड में इतना पावरफुल शॉट निकलता था, तो हम लोग को डर लगता था कि गलती से बार में ना लग जाए, बिल्कुल बॉडी में ना कनेक्ट हो जाए। तो ये डर भी था और एक खुशी भी थी जी, प्राउड फील भी था कि मैं अभी ब्राजीलियन लेजेंड के साथ खेल रहा हूँ और एक ही ग्राउंड शेयर कर रहा है, फील्ड एक शेयर कर रहा है, टीम डिफरेंस होने से भी अपोनेंट में खेल रहा हूँ। ये मेरे लिए एक लाइक हिस्ट्री, लाइफ हिस्ट्री का एक अचीवमेंट मानता हूँ मैं अपने आप पे, और आगे जाके मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कंट्री के लिए खेलूँ, रिप्रेजेंट करूँ कंट्री के लिए, आगे जाके और मेहनत करूँ और सीखूँ। हमें पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह आप कंट्री के लिए खेलेंगे। कल चर्चिल ने जो गोल दागा जी, वो गोल देखिए, ये गोल होने के बाद भी हमारी टीम ने हिम्मत नहीं हारी और लड़ती रही। चर्चिल काफ़ी खुश थी ये गोल करने के बाद, और इसके बाद भी हमारी टीम खेलती रही, और चर्चिल आज की जो हमारी अभी आई लीग है उसमें सेकंड प्लेस पर है। लेकिन हमारे लिए फ़ख्र की बात यह है कि हमारी टीम अपनी पोजीशन बनाए हुई है, और अभी हमें ये उम्मीद है कि हमारी जो टीम है वो डेफिनेटली आपके बार की चैंपियंस होंगी। नदोंग भुटिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम उम्मीद करते हैं कि आगे वाले मैचेस में हम आपको देखेंगे, खेलते हुए देखेंगे, और हमें बड़ी खुशी होगी कि हम सबसे कहेंगे कि हाँ, इस पर्सनैलिटी को हमने हमारे स्टूडियो में बुलाया था, इस पर्सनैलिटी के साथ हम स्टूडियो में बैठे, हमने बात की और हमने हमारा फुटबॉल यहाँ पर डिस्कस किया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे स्टूडियो आए, थैंक यू सो मच। तो दोस्तों, ये थे नदोंग भुटिया, जिन्होंने अपने फुटबॉल का आगाज 7वीं क्लास से किया था, और चलते चलते सफ़र में इतनी मेहनत की कि आज रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब के लिए खेल रहे हैं, इस लेवल पर आ गए हैं। आगे उम्मीद ये है कि ये इंडिया रिप्रेजेंट करेंगे, इंडियन टीम के स्क्वाड में आएंगे। बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत सेक्रीफाइस कर रहे हैं। अगर हम सेक्रीफाइस करें, मेहनत करें, तो डेफिनेटली कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, इस हिस्से में हमें दीजिए इजाज़त, और आइए आपको वापस लिए चलते हैं इमरान बशीर के पास। तो नाज़रीन, ये थे तबरेज़ मदनी हमारे आज के मेहमान के साथ, और आखिर पर आपको बता दूं कि 6 फरवरी रियल कश्मीर का एक और मुकाबला है, और आपके लिए मैं ये बता दूं कि दूरदर्शन श्रीनगर इस मुकाबले को लाइव टेलीकास्ट करेगा, तो देखना मत भूलिए 6 फरवरी दिन के 1:45 बजे। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।